नमस्कार दोस्तों, आज एक फ्रिज की कंप्लेन आई हम लोगों के पास। हम लोग आसियाना से जा रहे हैं लाल कुआं। कस्टमर का कहना ये है कि फ्रिज ठंडा नहीं कर रहा। वो तो वहाँ पे पहुँच के पता चलेगा क्या समस्या है, कंप्रेसर ख़राब है या लीकेज है या चोकिंग है फ्रिज। तो चलिए चलते हैं कस्टमर के घर, देखते हैं फ्रिज। तुम कहीं